जैसा मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया था कंस्ट्रक्शन कॉस्ट के बारे में कि अगर आप अपने घर के कंस्ट्रक्शन के लिए कोई कॉन्ट्रैक्टर हायर करेंगे तो अगर आप कॉन्ट्रैक्टर को लेबर रेट पर या फिर विद मटेरियल आप हायर करते हैं तो उसका प्राइसिंग क्या होने वाला है। लेकिन इस प्रोसेस में क्या होता है, जब आप कॉन्ट्रैक्टर को हायर करते हैं अपने घर के कंस्ट्रक्शन के लिए, तो इसमें जो कॉन्ट्रैक्टर प्राइस होता है वो स्क्वायर फीट रहता है। तो इस प्राइस में आपको जानने की ज़रूरत नहीं पड़ती है कि आपका पर्टिकुलर किसी काम के लिए कितना प्राइस आपसे ठेकेदार आपका या फिर आपका कॉन्ट्रैक्टर ले रहा है, यानी कि जैसे प्लास्टर वर्क का वो कितना प्राइस ले रहा है, टाइल वर्क का कितना प्राइस ले रहा है, या जो भी आपका स्ट्रक्चर का काम होना है या फिनिशिंग का काम होना है उसका वो कितना प्राइस ले रहा है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं किस काम का कितना प्राइस होता है। जैसे आपका फॉर्म वर्क हो गया, शटरिंग वर्क हो गया, टाइल वर्क हो गया, पेंट वर्क हो गया, इलेक्ट्रिकल वर्क हो गया, आपका प्लम्बिंग वर्क हो गया, उसका इंडिविजुअल कितना कितना कॉस्ट अगर आप हायर करते हैं कॉन्ट्रैक्टर को, उसका क्या प्राइस इस टाइम मार्केट में चल रहा है। अगर आप अपने घर में काम करवा रहे हैं तो आपको इस कॉस्ट का पता होना चाहिए कि इंडिविजुअल हर चीज़ का कॉस्ट कितना कितना है। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और सिविल आचार्य में आपका हार्दिक स्वागत है। जैसा मैंने आपको बताया लास्ट वीडियो में कि हमारे दो तरीके होते हैं, लेबर रेट पर और विद मटेरियल, और इसमें एक तरीका होता है थर्ड, जो कि होता है डेली वेजेस पर। आप डेली वेजेस पर हायर कर सकते हैं लेबर को और फिर आप खुद काम करवा सकते हैं। इसमें क्या, इस प्रोसेस में आपको एग्जीक्यूशन ज़्यादा करना होता है। नॉर्मली अगर आप किसी ठेकेदार को हायर करते हैं, किसी कॉन्ट्रैक्टर को हायर करते हैं लेबर प्राइस पर, तो वो कॉन्ट्रैक्टर की जिम्मेदारी होती है, वो अपने आप से अपनी लेबर से काम कराता है, क्योंकि उसको भी उसका फ़ायदा चाहिए होता है। ठीक है, उसका उसमें कमीशन होता है, 15 से 20% कमीशन होता है। अगर यही कमीशन या फ़ायदा आप उसका खुद बचाना चाहते हैं 15 से 20% लेबर रेट पर, मटेरियल सेम कॉस्ट रहेगा, लेकिन अगर लेबर रेट में आप 15 से 20% आप बचाना चाहते हैं तो आप काम करवा सकते हैं डेली वेजेस पर। लेकिन डेली वेजेस में यही रहेगा कि आपको एग्जीक्यूशन ज़्यादा करना होगा। इसीलिए आपको अपने घर में जो आप काम करवाएंगे उसका आपको रेट पता होना चाहिए। जैसे कि शटरिंग में कारपेंटर का क्या रेट रहता है, टाइल मेसन में टाइल मेसन का क्या रेट रहता है, प्लम्बर होते हैं उनका क्या रेट है, इलेक्ट्रिशियन कॉन्ट्रैक्टर जो हायर करेंगे तो उसका प्राइस क्या होता है। इससे आपका ये फ़ायदा है कि आप अपने बजट को मेंटेन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि फाउंडेशन से लेके फिनिशिंग तक लेबर रेट क्या चल रहा है इस टाइम मार्केट में, जो कि किसी भी घर बनाने के लिए ज़रूरी होता है। ये वीडियो आज बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, स्पेसिफिक उन लोगों के लिए जो अपना घर बनवाने जा रहे हैं या बनवाने की सोच रहे हैं। आज के इस वीडियो में हम टॉपिक जो कवर करने वाले हैं, फर्स्ट है लेबर रेट्स फॉर हाउस कंस्ट्रक्शन, सेकंड है वर्क इंक्लूड्स एंड एक्सक्लूड, यानी कि अगर आप लेबर रेट पर किसी कॉन्ट्रैक्टर को हायर कर रहे हैं, उस लेबर रेट में वो आपको क्या काम करके देगा, क्या काम नहीं करके देगा। जो एक्सक्लूड वर्क है उसको कराने के लिए आपको अलग से एक कॉन्ट्रैक्टर हायर करना पड़ेगा, या वही कॉन्ट्रैक्टर होगा लेकिन आपको अलग से पे करना होगा। थर्ड है, इसमें हम कवर करेंगे प्राइसिंग के बारे में, ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर या थर्ड फ्लोर, आप जितने फ्लोर बनाना चाहते हैं उसके हम प्राइस डिस्कस करेंगे। क्योंकि अभी जो मैं आपको बताने वाला हूं वो ग्राउंड फ्लोर का बताऊंगा पूरा डिटेलिंग में। उसके बाद मैं आपको एक टिप दूंगा या थंब रूल बताऊंगा जिसमें आप फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर और थर्ड फ्लोर का आप खुद से निकाल सकते हैं। तो दोस्तों देखते हैं फर्स्ट पॉइंट की तरफ। किसी भी घर बनाने के लिए जो हमें स्टार्टिंग का प्रोसेस होता है वो होता है एक्सकवेशन। तो फर्स्ट बात करते हैं हम एक्सकवेशन। घर बनाने के लिए जो खुदाई की जाती है फाउंडेशन के लिए, तो उसका प्राइस जो चल रहा है 7 रुपये से 10 रुपये स्क्वायर फीट, या फिर 250 रुपये से 350 रुपये क्यूबिक मीटर। हमारा एक्सकवेशन के बाद में, फाउंडेशन होने के बाद में, प्लिंथ बीम की कास्टिंग होने के बाद जब हम भराव या सॉइल फिलिंग की जाती है, तो जिसका रेट अभी मार्केट में चल रहा है 4 रुपये से 5 रुपये क्यूबिक फीट, या फिर 140 रुपये से 175 क्यूबिक मीटर। इसमें आपका इंक्लूडिंग लेबर प्लस मटेरियल कॉस्ट रहेगा। नेक्स्ट है पीसीसी वर्क। फुटिंग फाउंडेशन के नीचे जो पीसीसी कराया जाता है उसका रेट जो चल रहा है 30 रुपये से 40 रुपये स्क्वायर फीट, या फिर 324 से 450 रुपये क्यूबिक मीटर। और अगर आप कंक्रीट फ्लोर की पीसीसी करवाना चाहते हैं तो उसका प्राइस है 15 रुपये से 20 रुपये स्क्वायर फीट। नेक्स्ट है कंक्रीट। जब हम लोग कंक्रीट करवाते हैं ग्राउंड फ्लोर से नीचे की, यानी कि आप याद रखें ग्राउंड फ्लोर से नीचे की, तो इसमें आपका फुटिंग आया, प्लिंथ बीम आया, या आप अगर कुछ कॉलम्स करवा रहे हैं एक्स्ट्रा के लिए, तो उसके लिए जो आपका अभी प्राइस चल रहा है वो 40 रुपये से 45 रुपये क्यूबिक फीट चल रहा है, या फिर 1400 रुपये से 1450 रुपये क्यूबिक मीटर। देखिए, कॉलम की जो कंक्रीट कास्टिंग होती है उसका रेट है आपका 50 रुपये से 60 रुपये क्यूबिक फीट, या फिर 1750 से 2100 रुपये क्यूबिक मीटर। प्लिंथ बीम की कास्टिंग का सेम रेट रहता है 50 रुपये से 60 रुपये क्यूबिक फीट, या फिर 1750 से 2100 रुपये क्यूबिक मीटर। नेक्स्ट आरसीसी रूफ स्लैब कंक्रीट। जब आप आरसीसी की स्लैब की कंक्रीट कास्टिंग कराते हैं तो उसका भी प्राइस सेम रहता है 50 रुपये से 60 रुपये क्यूबिक फीट, या फिर 1750 से 2100 रुपये क्यूबिक मीटर। देखिए, जो कंक्रीट कास्टिंग का प्राइस है वो हर चीज़ में सेम रहता है, जैसे बीम हो गया, कॉलम हो गया, स्लैब हो गया,
या फिर आपका फुटिंग हो गया, प्लिंथ बीम हो गया, इसमें लमसम सब सेम रहता है प्राइस। लेकिन जो पीसीसी का रेट होता है वो हमेशा कंक्रीट कास्टिंग से, जो आरसीसी की कास्टिंग होती है उससे कम रहता है। ऐसा इसलिए है कि पीसीसी जो होती है वो ग्राउंड फ्लोर पर होती है, सबसे नीचे होगी, तो उसमें आपका लेबर जो है वो कम यूज होती है। और नेक्स्ट ये है कि जब आप कंक्रीट कास्टिंग करते हैं यानी कि आरसीसी के लिए, तो उसमें आपका लेबर भी ज़्यादा लगता है और जो मशीन्स यूज होती है वो भी, जैसे वाइब्रेटर हो गया, जब आप कंक्रीट करेंगे तो उसको लेवल किया जाता है, उसमें जो है आपका काफ़ी ज़्यादा लेबर लगता है। इसलिए इसका डिफरेंस रहता है प्राइसिंग में कि आरसीसी के लिए कंक्रीट कास्टिंग का प्राइस ज़्यादा रहता है और पीसीसी के लिए कम। स्लोप रूफ कंक्रीट, इसमें क्या होता है, जो आप स्लैब होगी वो अगर स्लोप में होती है तो उसका कंक्रीट का कास्टिंग का जो प्राइस होता है वो 70 रुपये से 75 रुपये क्यूबिक फीट या फिर 2500 रुपये से 2650 रुपये क्यूबिक मीटर। नेक्स्ट है कैंटिलीवर एंड एलिवेटेड स्लैब कंक्रीट, यानी कि आपकी कोई भी स्लैब है जो आप छज्जा निकालते हैं, कैंटिलीवर या फिर एलिवेटेड जो स्लैब रहती है, उस सब की कंक्रीट कास्टिंग का जो प्राइस है वो 60 रुपये से 65 रुपये क्यूबिक फीट है और 2100 रुपये से 2300 रुपये क्यूबिक मीटर। नेक्स्ट है स्टील रेनफोर्समेंट बार बाइंडिंग। ये हमारा सरिया का स्टील का काम होता है, उसका कटिंग, बाइंडिंग, फिक्सिंग, उसका जो प्राइस चल रहा है मार्केट में इस टाइम 4 रुपये से 7 रुपये केजी है या 4000 से 7000 मेट्रिक टन। नेक्स्ट है ब्रिक वर्क या ब्लॉक वर्क। ब्रिक मैसोनरी का वर्क होता है, उसका प्राइस डिपेंड करता है वॉल थिकनेस पर या साइट लोकेशन पर। वैसे इसका प्राइस जो है वो 20 से 35 रुपये चलता है, लेकिन इसमें कुछ पॉइंट्स है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आपकी 4 इंच की वॉल है, उसका आप अगर काम करवाते हैं तो उसका प्राइस है 1800 रुपये से 20 रुपये स्क्वायर फीट। अगर आप 6 इंच की ब्रिक का वॉल वर्क करवाना चाहते हैं तो उसका प्राइस है 24 रुपये से 26 रुपये स्क्वायर फीट। अगर आप 8 इंच का ब्रिक यूज करना चाहते हैं तो उसका जो प्राइस है 28 रुपये से 35 रुपये स्क्वायर फीट है। नेक्स्ट बात करेंगे वॉल प्लास्टरिंग वर्क। देखिए वॉल प्लास्टरिंग वर्क में जो आपका लेबर रेट है वो है 12 रुपये से 25 रुपये स्क्वायर फीट, और ये भी डिपेंड करता है कि प्लास्टर की थिकनेस कितनी है और फिनिशिंग कैसा करवाते हैं आप। 20 mm थिक एक्सटर्नल प्लास्टर वर्क करवाते हैं तो उसका प्राइस जो चल रहा है वो 18 से 25 रुपये स्क्वायर फीट चल रहा है। अगर आप 12 mm थिकनेस इंटरनल वॉल का प्लास्टर करवाना चाहते हैं तो उसका रेट 12 रुपये से 20 रुपये तक है। अगर आप 6 mm थिकनेस का सीलिंग का या कंक्रीट पर आप प्लास्टर करवाना चाहते हैं तो उसका जो रेट है 12 से 18 रुपये स्क्वायर फीट है। अच्छा, एक्सटर्नल और इंटरनल प्लास्टर में हमेशा फर्क आता है प्राइसिंग का, वो इसलिए क्योंकि जो इंटरनल प्लास्टर होता है उसकी थिकनेस कम होती है और जो एक्सटर्नल प्लास्टर होता है उसका थोड़ा थिकनेस ज़्यादा होता है। अब बात करेंगे फॉर्म वर्क की। फॉर्म वर्क को ज़्यादातर लोग शटरिंग वर्क बोलते हैं। किसी भी स्ट्रक्चर मेंबर की शटरिंग का काम जो होता है, जैसे कि फुटिंग, फाउंडेशन, बीम, कॉलम, स्लैब, स्टेयरकेस एक्सेट्रा, इन सबको फॉर्म वर्क का जो रेट रहता है वो 35 रुपये से 40 रुपये स्क्वायर फीट है। नेक्स्ट, शटरिंग बोर्ड्स बनाने का भी रेट सेम रहता है, 35 रुपये से 40 रुपये स्क्वायर फीट। नेक्स्ट है हमारा स्केफ फोल्डिंग और स्टेजिंग का जो लेबर प्राइस रहता है वो 10 रुपये से 12 रुपये स्क्वायर फीट है। नेक्स्ट बात करेंगे पैरापेट वॉल कंस्ट्रक्शन की। जो हम छत पर आप देखते हैं अक्सर हम लोग एक 3 से 4 फीट की या लोग 5 फीट की भी जो एक वॉल बनवाते हैं उसको पैरापेट बोला जाता है। तो इसका जो रेट है 50 रुपये स्क्वायर फीट है और इस प्राइस में कॉन्ट्रैक्टर आपको ब्रिक वर्क भी करके देगा और प्लास्टर वर्क भी करके देगा। तो ये तो हुआ हमारा स्ट्रक्चर वर्क का लेबर प्राइस। अब बात करेंगे फिनिशिंग वर्क के लेबर रेट की। तो सबसे पहले बात करते हैं इलेक्ट्रिकल वर्क की। तो इलेक्ट्रिकल फिटिंग वर्क का जो इलेक्ट्रिशियन चार्जेस है वो 8 रुपये से 15 रुपये स्क्वायर फीट है। देखिए इलेक्ट्रिकल वर्क जो है वो ज़्यादातर पॉइंट बेसिस पर किया जाता है, जैसे हमारा सीलिंग में कितने पॉइंट है, वॉल में कितने पॉइंट है, किचन में कितने पॉइंट है, वो पॉइंट के हिसाब से हमें वो पे करना होता है। अगर आप स्क्वायर फीट के हिसाब से करना चाहते हैं तो उसका जो प्राइस है वो 8 रुपये से 15 रुपये स्क्वायर फीट है। तो ज़्यादातर जो हमारा इलेक्ट्रिकल फिटिंग का काम रहता है वो लमसम या ठेके पे चलता है कि हम पूरा कॉन्ट्रैक्ट एक ठेकेदार को दे देते हैं और वही हमारा पूरा फिनिशिंग तक काम करता है एक कॉन्ट्रैक्ट प्राइस पर। पॉइंट के हिसाब से इसका प्राइस है 2 से 3 रुपये रनिंग फिट। वॉल पे काम कराते हैं, वॉल की कटिंग और पाइप का जो रेट है वो है 18 से 20 रुपये रनिंग फिट। और एमसीबी का जो रेट होता है वो पर एमसीबी होता है वो 150 रुपये से 160 रुपये एमसीबी होता है। और अगर आप पर स्विचेस करवाते हैं तो वो 150 रुपये उसका प्राइस है। सॉकेट और स्विच का जो रेट है वो है आपका 300 रुपये। अब बात करेंगे वाटर सप्लाई और प्लम्बिंग वर्क की। प्लम्बिंग वर्क का जो हमारा रेट है वो है 10 रुपये से 15 रुपये स्क्वायर फीट। अब है हमारा वॉल पुट्टी, प्राइमर और पेंट वर्क। इसमें जो पेंटर है वो चार्ज करता है 8 रुपये से 12 रुपये स्क्वायर फीट। इसमें आपका पेंटर आपको 2 कोट पुट्टी करके देगा, फिर 1 कोट प्राइमर का होगा, 2 कोट हमारे मेन पेंट के रहेंगे। और अगर आप इसमें कोट बढ़ाना चाहते हैं, जैसे आपको 1 पुट्टी का एक्स्ट्रा कोट करवाना है या फिर फाइनल जो पेंट है उसमें आपको 2 की जगह 3 कोट करवाने हैं, उसका जो है आपको एक्स्ट्रा पे करना होगा। अगर आप पुट्टी अलग से करवाना चाहते हैं तो जो पुट्टी का चार्ज है वो है 3 रुपये से 4 रुपये स्क्वायर फीट।
अब बात करेंगे डोर फ्रेम विंडोज के फैब्रिकेशन और फिक्सिंग की। इसका जो कारपेंटर का रेट है वो 8 रुपये से 10 रुपये स्क्वायर फीट है। नेक्स्ट है सैनिटरी वर्क। इसका जो लेबर रेट है वो है हमारा 6 रुपये से 10 रुपये स्क्वायर फीट। नेक्स्ट बात करेंगे पीसीसी फ्लोरिंग के लिए। जब हम टाइल लगवाने वाले होते हैं तो कुछ लोग होते हैं उसके लिए पीसीसी भी करवाते हैं कि डायरेक्ट फिट टाइल फिक्सिंग की जाए, एक स्लोप में जो है वो पीसीसी कर ली जाती है। तो फ्लोरिंग की जो पीसीसी है इसका रेट है 15 रुपये से लेकर 20 रुपये पर स्क्वायर फीट। अब बात करेंगे टाइल वर्क की। जैसा आप जानते हैं कि हमारा टाइल का काम जो है वो वॉल पर भी होता है और फ्लोर पर भी होता है। तो हमारा टाइल का जो रेट है 15 रुपये से लेकर 20 रुपये स्क्वायर फीट है। अच्छा, मैं आपको इसमें एक बात और बता दूं, हमेशा वॉल टाइल का जो आपका रेट होता है वो कंपेयर फ्लोर टाइल के हमेशा 3 से 4 रुपये महंगा रहता है। वाटर प्रूफिंग लेबर रेट जो है इस टाइम 20 रुपये से 25 रुपये स्क्वायर फीट है। तो ये जो है ये इस टाइम का हमारा लेबर रेट है। या आने वाले 2022 में जो रेट रहेगा वो अप्रोक्स इसी के अकॉर्डिंग रहेगा। और बाकी जो है वो कुछ सिटीज़ हैं, जो बड़ी सिटीज़ है उसमें थोड़ा रेट ज़्यादा रहता है, या फिर जहाँ पर हमारा मटेरियल सप्लाई की प्रॉब्लम होती है ये जो हमारा रेट है ये इस टाइम चल रहा है। लेकिन डिपेंड करता है कंडीशंस पे भी कि आपका लोकेशन क्या है, मटेरियल सप्लाई का क्या है, तो उस हिसाब से ये ऊपर नीचे थोड़ा होता रहता है। आपको जैसा पहले बताया कि इसमें जो कॉन्ट्रैक्टर का जो प्रॉफिट रहता है वो 15 से 20% रहता है। अगर आप इसको बचाना चाहते हैं तो आप डेली वेजेस पे भी काम करा सकते हैं। लेबर को डेली आप हायर करें और डेली आप उनसे काम करवा सकते हैं। लेकिन इसमें वही है कि आपको एग्जीक्यूशन कुछ ज़्यादा ही करना पड़ेगा। हमारा फर्स्ट टॉपिक कंप्लीट हुआ। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे कि अगर लेबर कॉन्ट्रैक्टर का रेट जो है वो 220 रुपये से 320 रुपये स्क्वायर फीट है, यानी कि हम क्लास बी की कंस्ट्रक्शन करवा रहे हैं, आपको कॉन्ट्रैक्टर क्या क्या चीज़ करके देगा और क्या क्या चीज़ नहीं करके देगा। तो बात करते हैं इंक्लूड्स वर्क की कि आपका क्या क्या इसमें इंक्लूड्स होने वाला है। तो सबसे पहले है एक्सकेवेशन, सेकंड है पीसीसी, थर्ड है स्ट्रक्चर मेंबर यानी कि कॉलम, बीम, स्लैब, स्टेयरकेस, ऑल मेंबर ऑफ कास्टिंग, ऑल मेंबर फॉर्म वर्क, शटरिंग वर्क, सॉइल फिलिंग प्लिंथ बीम तक, ब्रिक मैसोनरी वर्क, प्लास्टर इंटीरियर और एक्सटीरियर, प्लास्टर एलिवेशन का, लिंटेल और उसकी शटरिंग, स्कैफ फोल्डिंग। ये हुए हमारे सारे काम जो आपको एक कॉन्ट्रैक्टर स्ट्रक्चर के काम के लिए करके देगा। और इसमें जो है वो आपका सारा शटरिंग मटेरियल वो कॉन्ट्रैक्टर का होगा। बाकी जो कंस्ट्रक्शन टूल होते हैं वो सारे आपके कॉन्ट्रैक्टर के होंगे। अब बात करते हैं कि आपको ठेकेदार इस प्राइस में क्या क्या काम करके नहीं देगा। पैरापेट वॉल बना के नहीं देगा, प्लम्बिंग वर्क करके नहीं देगा, पेंट पुट्टी वर्क आपको करके नहीं देगा, इलेक्ट्रिकल वर्क नहीं होगा, फैब्रिकेशन वर्क नहीं होगा, डोर विंडोज का वर्क नहीं होगा, सैनिटरी वर्क नहीं होगा, फ्लोरिंग वर्क, कारपेंटर वर्क नहीं होगा, कैंटिलीवर या एलिवेटेड स्लैब नहीं होगा, स्नो प्रूफ कंक्रीट कास्टिंग या वाटर प्रूफिंग का काम नहीं होगा। देखिए, ये जो काम है एक्सक्लूड में जितने काम है जो आपको एक ठेकेदार नहीं करके देगा वो आपको अलग से पे करके फिर आप दूसरा कोई कॉन्ट्रैक्टर हायर करके ये काम कराएंगे। क्योंकि ये जो हमारा लेबर प्राइस है 220 से 300 रुपये स्क्वायर फीट वो सिर्फ स्ट्रक्चर का प्राइस होता है, उसमें सिर्फ वो स्ट्रक्चर का काम करके आपको देगा। बाकी जो आपके रिमेनिंग वर्क है उसके लिए आपको अलग से हायर करना होगा। एक बात मैं आपको रिमाइंड करा दूं कि ये जो प्राइस हैं वो आपके ग्राउंड फ्लोर के हैं। और नेक्स्ट टॉपिक जो था वो हमारा यही था कि ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर, थर्ड फ्लोर का प्राइस कितना रहेगा। तो जैसे हमने ग्राउंड फ्लोर की बात की, ये हमारा ग्राउंड फ्लोर का प्राइस था। अगर आप फर्स्ट फ्लोर पर जाते हैं तो फर्स्ट फ्लोर में जो है आपका प्राइस सिर्फ लेबर कॉस्ट, मटेरियल कॉस्ट आपका वही रहेगा, लेबर कॉस्ट जो है वो 10% इंक्रीज हो जाएगी। और अगर आप सेकंड फ्लोर पे जाएंगे तो आपकी जो कॉस्ट है वो 15% इंक्रीज होगी। और अगर आप थर्ड फ्लोर पे जाते हैं तो उसकी कॉस्ट आपका 20% इंक्रीज रहेगी। याद रखें, सिर्फ ये जो कॉस्ट है वो लेबर प्राइस इंक्रीज होगा, मटेरियल कॉस्ट वही रहेगी। ये प्राइस इसलिए इंक्रीज होते हैं हर फ्लोर पर क्योंकि मटेरियल लिफ्टिंग का जो काम होता है वो ज़्यादातर बढ़ता रहता है, हर फ्लोर पर वो बढ़ता रहता है। अगर आप फर्स्ट फ्लोर पर जाएंगे तो वो ग्राउंड फ्लोर से मटेरियल ऊपर जाना होगा, अगर आप सेकंड में जाएंगे तब भी ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर पे जाना होगा, सेकंड फ्लोर पे जाना होगा, इसलिए ये प्राइस आपका इंक्रीज होता है। ये था आज का हमारा वीडियो। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में लेकर आऊँगा किसी ऐसी अच्छे टॉपिक पर। जब तक के लिए बाय, जय हिंद।